रैम अगर आपको इंक्रीज़ करना है तो कैसे आप रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो। आपका फ़ोन पर अगर आपको रैम को बढ़ाना है तो कैसे आप रैम को बढ़ा सकती हो। तो आपको फ़ोन पर सेटिंग्स ओपन करना होगा। सेटिंग्स पर अबाउट डिवाइस मिल जाएगा। अबाउट डिवाइस पर आपको मिल जाएगा रैम ऑप्शंस। तो रैम ऑप्शंस पर आप रैम एक्सपेंशन को आपको ऑन करना होगा। 4 GB 6 GB 8 GB जितना GB आपको इंक्रीज़ करना है उतना GB आपको सिलेक्ट करके आपको बैक करना होगा। तो आपको फ़ोन पर रैम इंक्रीज़ हो जाएगा। देखिए 8+8 हो चुका है। इस पर आप ओप्पो K13 X फ़ोन पर आप रैम को इंक्रीज़ कर सकती हो। थैंक यू।